सर आज का राइड मज़ा आ गया लेकिन फट गई। अच्छा फट गई। आज की राइड कैसी लगी आपको? थोड़ा कम मज़ा आया। कम हाँ भाई क्या हाल है? अच्छा बोल गया। सो मीटअप पॉइंट, दिस इज द वन ऑफ द मीटअप पॉइंट हमारा आज का। तो अभी के लिए तो ड्यूक 390 और निंजा 300 और अपनी डेटॉन। चलिए आगे मिलते हैं बाकी ट्रेन से। पड़ोसी पुलिस और पावर रेंजर तीनों मार लगाएंगे इसके अंदर। साला कैसे गंदे गंदे सारे कर रहा है। हाँ भाई क्या हाल है तेरा? बढ़िया है। हाँ भाई क्या हाल है? तू भी पी लिया ना बे? तू भी पी लिया ना? मैं पी ले लूं? अच्छा ये देखना अंदर भाई, एक बार मेरे को इसके पीछे बैठना है भाई। बैठ जा। अभी बैठेगा? अभी बैठेगा? जा बैठ जा। ओए मेरे में हवा कम है भाई। कैसा तो हवा नहीं निकला वहाँ से। अबे नहीं था, खुला नहीं था। अरे यार ओए तेरे तू पीछे उसको बिठा ले यार, मेरे में कम है। मैं लीन कैसे करूँगा? इतना लॉजिक लगाओगे तो देश आगे नहीं बढ़ जाएगा। साले मेरे को लीन नहीं होना, तू उसको बिठा। मैं चला रहा हूँ तो ये उसके पीछे बैठ रहा है। आजा अबे ये चलो। ओह माय गॉड श्याम भाई। अरे भाई रुको। कैसा लग रहा है आपको? बहुत ऊंचा ऊंचा लग रहा है भाई। बंदी
तेरा बाप आया। दे देगा चुम्मा चुम्मा दे दे चुम्मा। It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Bye.